हाय फ्रेंड्स, मैं पूनम विश्नोई और आप देख रहे हैं मेरा चैनल क्रिएटिव वर्ल्ड। आज मैं आपको अपनी वीडियो में ट्री बनाना सिखाऊंगी। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आपको मेरे नए नए वीडियोज़ देखने को मिलते रहें। थैंक यू। इसके लिए हमें चाहिए ये पेड़ की टहनी है, कुछ पेड़ की टहनियाँ, ग्लू और ये ऊन चाहिए जो हमें इसके ऊपर चारों तरफ लपेटनी है, सीजर और ये ब्रश। तो चलिए अब हम बनाना शुरू करते हैं। जो अपना पेड़ है ये, इसके लिए सबसे पहले हम इस पर फेविकोल इस तरह से इस पर ऊन लपेटते चले जाएंगे। इस तरह से यहाँ से लेकर पूरी इस पर ऊन लपेट लेंगे। पहले हम पूरी भी यहाँ से यहाँ तक। इस पर मैंने पूरे पर इस पर ऊन लपेट दी है। जितनी भी इसकी शाखाएं थी सबको मैंने ऊन से कवर कर दिया है। अब हम इस पर लगाने के लिए फ्लावर बनाते हैं। इसके लिए चाहिए मुझे ऊन और ये कांटा। इस तरह से हम बहुत सारे फ्लावर्स बना लेंगे। ये मैंने रंग बिरंगे बहुत सारे फ्लावर्स बना लिए हैं। अब हम पेड़ के लिए पत्तियां काटते हैं। पत्ती काटने के लिए मैंने रिबन लिया है साटन का। इसको हम ऐसे करके ये इसको काट देंगे ऐसे ऐसे। अब इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे। अच्छी तरह से इसको हम पत्ती का शेप देंगे। हल्का सा इस पत्ती को हम इस तरह से, ये हमारी उधड़ेगी नहीं। लाइटर हो या लाइटर ना हो तो मोमबत्ती हो, मैंने इसको मोमबत्ती से शेप दिया है। इसको साइड से हल्का हल्का ऐसे कर लेंगे तो ये उधड़ेगी नहीं। इसके जो धागे हैं सब जम जाएंगे बढ़िया होकर। ये इसी तरह से हमने ये पत्तियां बना ली हैं। ये पत्तियां हैं जो मैंने बनाई है इसी तरह से। ये अब ये पत्तियां और ये फ्लावर्स हम इनको चिपकाएंगे अपने इस पर पेड़ पर।
इस तरह से हम इस पे पत्तियाँ चिपकाते रहेंगे जगह जगह, यहाँ सब में। इस तरह से हम पूरे पेड़ पर, सब पर, यहाँ सब में पत्ते और ये अपने फ्लावर्स लगा देंगे। अब इस पेड़ पर लगाने के लिए हम कुछ कलियां भी बनाएंगे छोटी छोटी। उसके लिए हमने जो ऊन है इसको इस तरह से करके लपेट लिया है। ये इसको, और ये जो कपड़ा है इसके अंदर, नेट के अंदर इस तरह से करके हमने इसकी गोली बना ली है। तो ये हमारी कली बन गई है, ये इस तरह से। तो ये मैंने रंग बिरंगी कई रंगों की गोलियां बनाई है। जो सफ़ेद ऊन से बनाई है उसको सफ़ेद नेट के अंदर करके बनाया है। ये पिंक है, इस तरह से मैंने येलो है, जैसे जैसे मैंने फूल लिए हैं उसी उसी कलर की मैंने गोलियां बना ली हैं। तो ये कलियों की तरह लगेंगी जब इनको हम पेड़ पर अटैच करेंगे। चलिए पहले हम एक कली पेड़ पर अटैच करके दिखाते हैं। ये हमारी कली जो है ये पेड़ पर अटैच हो गई है अच्छी तरह से। ये बिल्कुल ये कली हो गई है। ये हमारा फ्लावर है, कली है, पत्तियां सब इस तरह से जितनी भी हमारी कलियां हैं, अब इन कलियों को सबको अच्छी तरह से जगह जगह लगा देंगे। यहाँ लगाएंगे, कुछ को यहाँ, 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 सब जगह अच्छी तरह से लगा देंगे। अब इस पर मैंने फूल और पत्तियां अच्छी तरह से लगा दी हैं। ये देखिए, ये अब हम एक घोंसला बनाएंगे जो कि मैं बलून की मदद से बनाऊंगी। अब हम घोंसला बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले मैंने लिया है ये टिश्यू पेपर से इसको कवर कर देंगे अच्छी तरह से। ये मैंने इसको टिश्यू पेपर से कवर कर दिया है थोड़ा। ये मैंने ऊन ली है, ऊन को इसके चारों तरफ अच्छी तरह से चारों ओर लपेट जाएंगे। अब मुझे बनानी है बर्ड्स। इसके लिए मैंने ये रेशम की लच्छियाँ ली हैं, एंकर की जो आती हैं, इनसे अब हम बर्ड्स बनाएंगे। इसको दो लच्छी पिंक, दो लच्छी मरून, पूरी पूरी लच्छियाँ ले लेंगे हम। ऐसे दो लच्छियाँ, ऐसे दो उसके ऊपर ऐसे,
इसको ऐसे पकड़कर बिल्कुल बराबर करके इसको पकड़ लेना है और इसको भी बराबर। ये ऊपर का हिस्सा थोड़ा सा लंबा और ये 2 लच्छियाँ। अब हम इनको इसके बीच में ऐसे अब हम बनाते हैं चिड़िया के पैर, यानी वायर लिया है ये। ये मैंने चिड़िया का पैर बना दिया है एक। इसी तरह से हमने ये दोनों पैर बना लिए हैं चिड़िया के।
अब लगाते हैं चिड़िया के पैर। अब ये हमारी चिड़िया कंप्लीट हो गई है। ये इसी तरह से हमने ये बहुत सारी चिड़ियाएं बना ली हैं। ये अब हमारा ये नेस्ट भी तैयार हो गया है। इसके अंदर का गुब्बारा मैंने निकाल दिया है फोड़ के। इसको थोड़ी सी मजबूती देने के लिए मैंने ग्लू गन से चारों तरफ से ग्लू लपेट दिया है, तो ये बहुत मजबूत हो गया है एकदम। अब हमारा घोंसला, हम अपना घोंसला लगाएंगे पेड़ में यहाँ। बहुत ये हमारा घोंसला लग गया है इस पर, पेड़ पर। अब घोंसले में हम डालते हैं कुछ कटी हुई ऊन, थोड़े तिनके, ये ग्रीन पेपर को काट के इसमें मैंने कलर कर लिया है। ये मुझे थोड़ा सा खाली लग रहा था, इसलिए मैं इसमें थोड़ी सी हम लोग इस पे घास बनाकर लगा देते हैं।
ये हमारी घास उगाई है। हमने थोड़े से पत्थर हैं, हमारे पास असली पत्थर नहीं थे, इसलिए हमने एल्युमिनियम फॉइल को मोड़ के पत्थर से बना लिए हैं, ये डाल दिए हैं। देखिए हमारा जो ये पेड़ है ये पूरी तरह तैयार है। तो फ्रेंड्स, आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा? अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ शेयर और लाइक करना ना भूलें। मैं मेरी नई नई वीडियोज़ आपको देखने को मिलते रहें, इसके लिए मेरे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें। थैंक यू।